कॉकटेल प्रजाति का पक्षी। हेलो गाइस, यूट्यूब पर आपका सब भाइयों का स्वागत है। ये कॉकटेल प्रजाति का पक्षी है जिसका नाम मिट्ठू है। आप इसके बारे में और भी कुछ जानना चाहते हो तो पार्ट 2 में ज़रूर देखें और हम इसी वीडियो और आपके लिए बनाते रहेंगे। और इस वीडियो में आपको तरह तरह के पक्षी दिखाए जाएंगे। जिस पक्षी को आप जानते हो नहीं जानते हो कमेंट में बताओ।